जब भी मेरे घर में किसी को सर्दी, खांसी या गले में खराश होती है तो मैं तुरंत एक विशेष काढ़ा तैयार करता हूँ। आयुर्वेद में सर्दी, खांसी और गले में खराश अक्सर कफ दोष के असंतुलन से होती है और इसे संतुलित करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? एक रसोई उपचार जो जादू की तरह काम करता है। यह मैं इसे कैसे बनाता हूँ? तुलसी, पवित्र तुलसी के पत्ते और पान ले, ये आवश्यक सामग्री है। इन्हें काली मिर्च, अदरक और लौंग जैसे सामान्य मसालों के साथ पानी में मिलाएं। पानी आधा होने तक उबालें। अंत में गुड़ और थोड़ा नींबू का रस डालें। ये सिर्फ दवा नहीं है, आयुर्वेद इसे काढ़ा कहता है। एक गर्म काढ़ा जो गले को शांत करता है, कफ को साफ करता है और आपकी प्रतिरक्षा को मजबूत करता है। Stop Google symptoms. Google Ask Ayurveda.